आज हम वोपिंग कफ इन चिल्ड्रन बच्चों में काली खांसी पर बात करेंगे। बच्चों में काली खांसी का दौरा बहुत शदीद होता है। ये इतना शदीद होता है कि इससे बच्चा खांस खांस कर निढाल हो जाता है और उसका चेहरा नीला हो जाता है और उसको वॉमिटिंग होने लगती है। उसके तमाम जिस्म में दर्द होता है, ख़ुसूसी तौर पर उसके सर में और सीने में बहुत दर्द होता है। और इसकी शिद्दत की हालत में उसके नाक कान और उसके नाक कान से खून जारी हो सकता है। और इसकी जो होम्योपैथिक में मेडिसिन्स हैं जो इस शदीद खांसी को दूर कर सकती है। और इसमें ये एक ख़ास बात कि इसका जो दौरा बहुत शदीद होता है और वो एक दिन में 20 दौरे भी पड़ सकते हैं, 30 दौरे भी पड़ सकते हैं और 40 भी पड़ सकते हैं। होम्योपैथी यहाँ पर बहुत कमाल का काम करती है। अगर बच्चे को बर वक्त ड्रोसिरा, एपिकॉक और क्यूप्रमेट 30 में हर आधे घंटे बाद 3-4 दफ़ा इस्तेमाल कराई जाए और इसके साथ प्रॉपर जो इसकी मेडिसिन्स हैं और फिर इसका वक्फ़ा जब आराम आ जाए वक्फ़ा बढ़ा दिया जाए। 30 पावर में ये देनी है तो ये बहुत ही फ़ायदा हो सकता है। शुक्रिया।